अभी आपने देखा YCS का 6575X जिसकी हमने अनबॉक्सिंग की है अभी कुछ ही देर में या कल या परसों, जबकि मैकेनिक का कैमरा है हमारे पास, देख सकते हैं। इसकी वीडियो भी बहुत जल्द हमारे यूट्यूब चैनल पर आने वाली है। अगर इसकी फुल वीडियो आपको देखना है तो इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे या फिर आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। बहुत जल्द इसकी वीडियो भी आने वाली है, जैसे YCS की वीडियो आई है इसकी बहुत जल्द वीडियो आने वाली है।